हेलो दोस्तों, क्या आप भी एक वायरलेस माइक की तलाश में हैं और ये वायर वाला माइक आप एक्सचेंज करना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में। एक बेहतरीन प्रोफेशनल माइक मैं आपको लोग को बताने वाला हूं जो कम ही बजट में आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो दोस्तों, आज जिस माइक से मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं, जिससे ये वीडियो शूट हो रहा है, वो है ग्रेनारो का P10 माइक। तो कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा, इसकी आवाज़ कैसी है। तो क्या दोस्तों, आप भी एक वायरलेस माइक लेना चाहते हैं? इस तार वाले माइक से आप छुटकारा पाना चाहते हैं? तो अगर वायरलेस माइक कम बजट में और अच्छा प्रोफेशनल वॉइस के साथ अगर आप वायरलेस माइक लेना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, अनबॉक्स करते हैं। ये है ग्रेनारो का P10 माइक। ग्रेनारो का P10 वायरलेस माइक है। इसमें कुछ इस प्रकार से पैकिंग दिखाए, कुछ इस प्रकार से पैक है। ये दोस्तों डाटा केबल एक दिया है कंपनी ने। इसमें डाटा केबल है, ये रहा एक डाटा केबल है, और उसमें एक वारंटी कार्ड भी है। ये वारंटी कार्ड है। इसमें कुछ सुझाव दिए हैं, इंस्ट्रक्शन। और ये जो मेन चीज़ है, ये ग्रेनारो का P10 माइक है। इसमें एक रिसीवर है जो माइक से कनेक्ट है और 2 ट्रांसमीटर। तो दोस्तों, ये आवाज़ जो आप लोग सुन पा रहे हैं, ये हमने वही माइक से शूट किया है। ग्रेनारो P10 माइक से ही शूट किया है। आप लोग को अच्छी आवाज़ आ रही हो तो फिर कृपया कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो इसमें नॉइस रिडक्शन भी है 3 स्टेप में। जैसे ये एक हुआ, और यहाँ जो है छोटा सा ये बटन है, इसको दबाने पे दबा के देखते हैं। तो एक बार पंखा चला के देखते हैं और इसको एक बार दबा के देखते हैं, ठीक है। एक बार और बार से ये तो दोस्तों, अगर आप लोग को अच्छा लगा हो ये वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।